Hello and welcome back to Mech Zone. In the previous lecture, we have started off with the basics of stress, strain, torsion and bending moments. And we saw that when a cross-section was subjected to bending moment alone, that was in the case of pure bending. And then we saw a combination of axial load and a bending moment was acting on that cross-section. So how to write down the expressions of the bending stress on the top and the bottom fiber? We have already finished with that. So today we are going to start with the basics of twisting couple or torque equation. Now, I will simply write down this equation, that is TR by J is equals to tau max by R is equals to G theta by L. This is called as the torque equation or torsion equation. This is called as the torsion equation. In the torsion equation, the different terms that have been used are TR is the internal resisting twisting couple. TR is the internal resisting twisting couple. J is the polar moment of inertia, that is moment of inertia about the polar axis. Tau max is the maximum shear stress which is developed on the cross section. And this maximum shear stress will be developed on the periphery. Periphery means on the outer surface. And theta is the angle of twist when we are twisting a section by means of applying a torsion. So this is angle of twist. And R is any radial distance. R is any radial distance. Please keep one thing in mind, that if I am writing simply theta, then this theta is in radians. And when we write sine theta, then that theta is in degrees. So we have to keep. Now, if we see or rearrange these terms, then we have tau max is equals to TR into R by J, or we can write as TR upon J by R. So this J by R is actually called as ZP or the polar sectional modulus. Polar sectional modulus. This is the polar sectional modulus, whereas Z that we studied previously was only the sectional modulus. Okay. However, we will derive the expressions for J, ZP and Z in the upcoming lectures. Okay, where ZP is actually the sectional modulus of the cross section. So this was a simple introduction to the terms. And for the safe condition, we have T should less than be equals to TR. Okay, जो हम torque apply करेंगे, that should always be less than or equal to the internal resisting twisting couple. ये तो हमने bending moment के भी case में देखा था कि जो भी हम apply कर रहे हैं, it should always be less than or equal to the internal resisting twisting couple which is generated internally in the section. और अगर ऐसा नहीं हुआ, तो member हमारा fail कर जाएगा, the member will undergo failing or fracture. Okay, तो ये था हमारा basics of the torsion equation. Now we will study about some basics of bending equation. Some basics of bending equation. Okay, तो अब bending equation के लिए देखिए, जैसे मान लीजिए हमारा ये कोई एक section है. This is the section that we are considering. और इस section पे एक load ऐसे लग रहा है P, एक load ऐसे लग रहा है P, same magnitude का एक load ऐसे लग रहा है P और दूसरा load ऐसे लग रहा है P, such that this is the central line of the axis, central axis of this component. तो क्या होगा, ये और ये जो होगा, they will constitute a bending moment in this vertical plane and this will be in this direction, bending moment. ये क्या हो जाएगा, if the distance between these two is d, it will be equals to P into d. And these two will also constitute a bending moment in the vertical plane in the clockwise direction, and that would be equals to M into D. Sorry, M is equals to D into P or P into D. So this will be the bending moment that will be generated. And for this case, we can say it is a case of pure bending. It is a case of pure bending.
So in case of the pure bending, we have the way we derive for the pure axial terms, the way we derive the various terms in case of the pure torsion, we are also going to write down for the case of pure bending. In case of the pure bending, axial loading is equals to zero, shear force is equals to zero, twisting moment is equals to zero, but bending moment that will be acting, it will be a constant parameter. So axial load, shear force, twisting moment and bending moment all are zero except the bending moment, which is constant. So I'm directly writing down the bending moment equation. It is MR by INA is equals to sigma B by Y is equals to E by R. This is called as the bending moment equation, where MR, what is MR? MR is the internal resisting moment which is developed, and M should always be less than or equals to MR. This is the safe condition criteria. This is the safe condition criteria. Okay, INA is the moment of inertia about the neutral axis. INA is the moment of inertia about the neutral axis. Neutral axis ke about hame moment of inertia calculate karna padega. R kya hai? R is actually the radius of curvature of neutral surface. Radius of curvature of the neutral surface. Y kya hai? Y is the distance of fiber from neutral axis. Aur sigma b kya hai? Sigma b hamari normal stress. Sigma b hai hamari normal stress. Theek hai? To agar sigma b max ki baat kare, agar maximum normal stress ko hame nikalna hai, to jayega mr by y max upon in a. इसको हम rewrite करेंगे MR upon INA by Y max और ये हो जाएगा MR by ZNA. This is the sectional modulus about the neutral axis. तो ये तो केस था जब ऐसे bending होगी, but जब bending actually में होगी तो after bending अगर हम analyze करें, after bending situation क्या हो जाएगा? ये जो ऊपर वाला सरफेस विल, the upper surface will undergo contraction and the bottom surface will undergo expansion, or expansion of the bottom fibers will takes place. तो ये क्या हो जाएगा? It is a case of sagging bending. और sagging हमने क्या माना था? By default हमने convention माना था positive. ठीक है? तो ये हो गया हमारा top fiber. ये हो गया हमारा बॉटम फाइबर. ठीक है, और ये क्या हो गया? ये है कॉनकेव अप, और ये क्या है? पॉजिटिव हो गया क्योंकि हमारी सैगिंग बेंडिंग मोमेंट है. इट इज अ टाइप ऑफ अ सैगिंग बेंडिंग मोमेंट. अब बात आती है न्यूट्रल सरफेस कौन सा है. न्यूट्रल सरफेस है हमारा ये वाला. न्यूट्रल सरफेस का मतलब होता है जो बिफोर और आफ्टर बेंडिंग जो है वो सेम रहे. ठीक है, तो ये हो गया. अब बात आई R क्या है. तो ये देखिए, मान लीजिए इस कर्व को आप पूरा करेंगे तो इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक का जो डिस्टेंस होगा, न्यूट्रल सरफेस ये जो डिस्टेंस होगा, दिस विल बी कॉल्ड एज द कैपिटल R. और R क्या था? इट वाज द रेडियस ऑफ कर्वेचर ऑफ द न्यूट्रल सरफेस. ये न्यूट्रल सरफेस का जो हमारा रेडियस ऑफ कर्वेचर था, इसी को हम कहेंगे कैपिटल R. ठीक है, तो ये तो था जब हमारी सैगिंग बेंडिंग मोमेंट होगी. अगर हमारी हॉगिंग होगी तो करस्पॉन्डिंगली हम हॉगिंग का भी डायग्राम बना सकते हैं. ठीक है, अब मान लीजिए हम अपना डिस्कशन करते हैं. कोई हमारा मेंबर है, कोई हमारा मेंबर है, लाइक यहाँ पे हम एक लोड लगा रहे हैं सच दैट ये जो P लोड है इट इज गोइंग इनसाइड. तो एक तरीके का क्या है लोड, मतलब इस तरीके से लग रहा है यहां पर. ठीक है, तो अब देखिए अगर इसको हम साइड से व्यू करें, ये हमारा सर्कुलर क्रॉस सेक्शन है मान लीजिए, अगर हम इसको साइड से व्यू करें, साइड से व्यू करते हैं तो
हमारा जो है ये वाला लोड एक अंदर जा रहा होगा, मतलब पी कैसा होगा, ये होगा, ठीक है। पी हमारा कैसा है, पी इज गोइंग इनसाइड, तो हमारा हो गया ये। अब इसका इफेक्ट हमें स्टडी करने के लिए इसको दो डमी लोड्स में ब्रेक करना पड़ेगा, सच दैट एक हमारा डमी लोड मान लीजिए ऐसे लगा दिया पी वन, दूसरा हमारा डमी लोड लग गया पी टू, और ये जो इसेंट्रिसिटी है दिस इज ई। तो एक्चुअली पी वन, पी टू और पी तीनों का मैग्नीट्यूड सेम है, बट हमने इनको एक डमी लोड के रिस्पेक्ट में ब्रेक कर लिया। अब जो हमारा पी और पी टू है, ध्यान से देखिए, पी एंड पी टू, पी एंड पी टू विल कॉन्स्टिट्यूट अ ट्विस्टिंग मोमेंट इन दिस प्रोफाइल प्लेन, क्योंकि यहां से जब आप देखेंगे बगल में से तो वो तो प्रोफाइल प्लेन होगा, तो प्रोफाइल प्लेन में से जब आप देखेंगे तो पी और पी टू विल कॉन्स्टिट्यूट अ ट्विस्टिंग मोमेंट, और पी के पी वन कैसा हो जाएगा, पी वन वुड बी अ हॉरिजॉन्टल ट्रांसवर्स शियर लोड। तो हम देखेंगे कि अगर कोई एक लोड है जो इस तरीके से लग रहा है तो इट विल कंस्टिट्यूट अ ट्विस्टिंग मोमेंट एंड अ हॉरिजॉन्टल ट्रांसवर्स शियर लोड। ये कैसा है, हमने इसको साइड में से देखा तो जो पी है वो इस डायरेक्शन में एक्ट कर रहा होगा, तो पी को हमें दो कॉम्पोनेंट्स में ब्रेक कर लिया डमी लोड में, पी वन और पी टू, तो पी और पी टू के कारण तो इस पर क्या लगेगा, ट्विस्टिंग मोमेंट विच विल बी पैरेलल टू द क्रॉस सेक्शन, तो ये हो गया। फिर हमारा जो पी वन है, पी वन विल बी द हॉरिजॉन्टल ट्रांसवर्स शियर लोड। देखिए ये जो आपका क्रॉस सेक्शन था, पी ऐसे लग रहा था, ये पी ऐसे लग रहा है, अब जब इसको आपने साइड में से देखा तो पी ऐसे लग रहा है इस डायरेक्शन में। अब पी के इफेक्ट को स्टडी करने के लिए हमने एक लोड ऐसे लगा दिया, एक लोड ऐसे लगा दिया, तो ये जो पी था और ये वाला लोड था, दे विल कॉन्स्टिट्यूट अ ट्विस्टिंग मोमेंट इन द सेक्शन विच इज पैरेलल टू द क्रॉस सेक्शन, और जो हमारा पी वन हो गया, इट विल कॉन्स्टिट्यूट अ हॉरिजॉन्टल ट्रांसवर्स शियर लोड। तो एक ऐसा लोड जो कि ऐसा एक्ट कर रहा है, इट विल कॉन्स्टिट्यूट वन ट्विस्टिंग मोमेंट एंड वन हॉरिजॉन्टल ट्रांसवर्स शियर लोड। और कल हमने देखा था कि अगर कोई एक एक्सियल लोड लगे, इसेंट्रिक एक्सियल लोड, तो दैट वुड बी इक्वल टू एन एक्सियल लोड प्लस वन अ बेंडिंग मोमेंट, उसमें एक बेंडिंग मोमेंट भी और आ जाती है, ठीक है। तो ये तो था हमारा केस जब मान लीजिए कोई भी मेंबर इस तरीके की लोडिंग हम उस पर लगाएंगे, ठीक है। मान लीजिए अब बात करते हैं थोड़ा जो हमारे बेल्ट और पुली सिस्टम होता है, अगर हम बेल्ट और पुली सिस्टम की बात करें, चलिए हम बात करते हैं बेल्ट और पुली सिस्टम। मान लीजिए हम डायग्राम बनाएं, ठीक है, ये जो है टेंशन मान लीजिए टी टू है, एक ये टेंशन होती है मान लीजिए टी वन, ये है आपका सेंटर, ये जो डिस्टेंस है ये है ई जो कि होगा रेडियस के बराबर, ये वाला भी जो डिस्टेंस है ये है ई जो होगा रेडियस के बराबर, यहाँ पर क्या हो जाएगा टी वन प्लस टी टू नेट जो टेंशन हो जाएगी, ठीक है। टी वन इज द टेंशन ऑन द टाइट साइड एंड टी टू इज द टेंशन ऑन द स्लैक साइड, ये तो हम लोग पढ़ेंगे अलग से, ठीक है। तो टी वन और टी टू अगर देखा जाए तो बोथ टी वन एंड टी टू जो है दे आर ट्रांसवर्स शियर लोड्स फॉर दिस क्रॉस सेक्शन। इस क्रॉस सेक्शन को अगर हम कंसिडर करें तो T1 एंड T2 दोनों ही कैसे हैं, ट्रांसवर्स शियर लोड्स ऐसे लग रहे हैं, T1 ऐसे लग रहा है और T2 ऐसे लग रहा है, दोनों आर बोथ द लोड्स आर एक्टिंग पैरेलल टू द क्रॉस सेक्शन, और यहां लग रहा है मान लीजिए इसका वेट W, ठीक है। तो जो नेट हमारी जो टॉर्क होता है, जो टॉर्क जो हमें ऑब्टेन होगा, टॉर्क क्या हो जाएगा, टॉर्क वुड बी इक्वल टू टी वन माइनस टी टू मल्टीप्लाइड बाय आर, ये हो जाएगा हमारा टॉर्क, वेर टी वन इज द टेंशन ऑन द टाइट साइड एंड टी टू इज द टेंशन ऑन द स्लैक साइड, ठीक है। अगर टॉर्क ड्यू टू टी वन देखें, टी वन के कारण अगर हम टॉर्क देखें तो कितना हो जाएगा टी वन इंटू आर, टी टू के कारण अगर हम टॉर्क देखें तो हो जाएगा टी टू इंटू आर। तो ये जो नेट टॉर्क निकाला हमने, यही जो है हमारा नेट टॉर्क है, दैट इज टी वन माइनस टी टू इंटू आर, ये हो जाएगा हमारा नेट टॉर्क। तो ये तो था हमारा नेट टॉर्क। और यहां पर क्या है, अगर किसी शाफ्ट को पावर ट्रांसमिट करना है फॉर पावर ट्रांसमिशन पर्पस टी वन एंड टी टू should not be equal, ये दोनों कैसे होने चाहिए, अनइक्वल होने चाहिए। अगर ये इक्वल हो गए तो नेट टॉर्क जीरो हो जाएगा, और नेट टॉर्क जीरो हो जाएगा तो पावर ट्रांसमिट ही नहीं होगी। तो पावर ट्रांसमिशन शाफ्ट्स के लिए
eccentric transverse shear loads are must. Eccentric transverse shear loads are must for power transmission. पावर ट्रांसमिशन के केस में, और ये कैसे हैं दोनों T1 और T2 हमारे दोनों इसेंट्रिक थे क्योंकि ये सेंटर से दूर हैं, तो अगर इसेंट्रिक नहीं हुए तो ये टॉर्क नहीं प्रोड्यूस कर पाएंगे. सो इसेंट्रिक ट्रांसवर्स शियर लोड्स आर मस्ट फॉर केस ऑफ पावर ट्रांसमिशन इन शाफ्ट्स. ठीक है, तो ये हो गया हमारा. फिर हमारा एक और फॉर्मूला इसमें T1 अपॉन T2 इज इक्वल टू E की पावर म्यू थीटा. ये फॉर्मूला भी हमें याद रखना है क्योंकि ये भी डायरेक्टली हमारा क्वेश्चन में यूज होता है. ठीक है, वह T1 मैं बता चुका हूँ, T2 मैं बता चुका हूँ, E एक्सपोनेंट है, थीटा क्या है, थीटा एंगल होता है, और हमारा जो म्यू है इट इज़ द कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन. अगर यहाँ पर W की बात करें, जो W है ये W क्या हो जाएगा, W विल बी द हॉरिजॉन्टल ट्रांसवर्स शियर लोड. ये क्या हो जाएगा, हॉरिजॉन्टल ट्रांसवर्स शियर लोड. ठीक है, सॉरी हॉरिजॉन्टल नहीं है, वर्टिकल है, वर्टिकल, क्योंकि इस सेक्शन के वर्टिकल है, तो W इज द वर्टिकल ट्रांसवर्स शियर लोड. T1 और T2 दोनों क्या है, हॉरिजॉन्टल ट्रांसवर्स शियर लोड फॉर दिस शाफ्ट. ठीक है, तो ये तो था बेसिक्स ऑफ टॉर्शन एंड बेंडिंग मोमेंट इक्वेशंस. नाउ वी विल स्टार्ट विद अ वेरी इंपॉर्टेंट डिस्कशन इन स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स, दैट इज स्ट्रेंथ. स्ट्रेंथ का डिस्कशन हमने लास्ट कुछ लेक्चर्स में किया है, बट वो वाला स्ट्रेंथ जो था और ये वाला जो स्ट्रेंथ है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस आएगा, हम लोग इसको अब डीप में स्टडी करेंगे. तो स्ट्रेंथ को कैसे डिफाइन करेंगे, इट इज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द स्ट्रेस, इट इज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ स्ट्रेस दैट अ मटीरियल कैन विदस्टैंड विदाउट एनी फेलियर और फ्रैक्चर. It is the maximum value of the stress that a material or a member can withstand without any fracture or failure. अगर हम mild steel की बात करें, if we talk about mild steel, then SYT, SYT means yield strength, S means strength, Y means yield, T means tension. S का मतलब होता है strength, Y का मतलब होता है yield, T का मतलब होता है tension, और U का मतलब होगा अल्टीमेट. तो SYT मतलब यील्ड स्ट्रेंथ इन टेंशन वुड बी अराउंड 250 मेगा पास्कल एंड SUT वुड बी अराउंड 400 मेगा पास्कल. ये वैल्यूज भी हमें याद रखनी पड़ती है, कभी कभी आपको हो सकता है डेटा में नहीं दिया हो तो आपको डायरेक्टली रिमेंबर डेटा याद करना पड़ेगा कि SYT इज इक्वल टू 250 मेगा पास्कल और SUT मतलब अल्टीमेट स्ट्रेंथ इन टेंशन इज इक्वल टू 400 मेगा पास्कल. ठीक है, तो ये वैल्यू कैसे ऑप्टेन होंगी, दीज वैल्यूज आर ऑप्टेन फ्रॉम द टेंशन टेस्ट. ये कहाँ से ऑप्टेन होती है, टेंशन टेस्ट, जो हम लोग अपने बीटेक फर्स्ट ईयर में यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन पर टेस्ट करते हैं, उससे हमें ये वैल्यूज ऑप्टेन होती हैं. तो अब अगर हम सेफ क्राइटेरिया देखें, सेफ क्राइटेरिया, इफ यू लुक एट द सेफ क्राइटेरिया, तो SYT क्या है, 250 मेगा पास्कल. तो जब तक सिग्मा इंड्यूस्ड, जो हमारी इंड्यूस्ड हो रही है, लेस देन और इक्वल्स टू 250 मेगा पास्कल होगा, इसमें यील्डिंग नहीं होगी, यील्डिंग विल नॉट अकर, इसमें यील्डिंग नहीं. और जैसे ही हमारी सिग्मा इंड्यूस्ड इससे ग्रेटर हो गई, ठीक है, और यहां पर यील्डिंग विल नॉट अकर और नो परमानेंट डिफॉर्मेशन, नो परमानेंट डिफॉर्मेशन, कोई परमानेंट डिफॉर्मेशन नहीं होगा. ठीक है, और जब तक हमारी SUT कितनी होती है, 400 मेगा पास्कल, ये मेगा पास्कल, तो जब तक हमारा सिग्मा इंड्यूस्ड विल बी लेस देन और इक्वल्स टू 400, तो नो यील्डिंग विल आकर. यील्डिंग का मतलब होता है परमानेंट डिफॉर्मेशन या फिर कोई फ्रैक्चर ऑब्टेन नहीं होगा. ठीक है, स्ट्रेस जो है, जो हमारी स्ट्रेस है, ये वेरिएबल पैरामीटर होती है, ये अपने आप को वेरी कर सकती है सिचुएशन के अकॉर्डिंग. लेकिन अगर हम स्ट्रेंथ की बात करें, द स्ट्रेंथ ऑफ एनी मेंबर इज नॉट अ वेरिएबल प्रॉपर्टी, वो वेरिएबल नहीं है, वो एक क्या है, वो एक प्रॉपर्टी है,
उसको वेरी नहीं कराया जा सकता. तो स्ट्रेंथ कैन बी रिलेटेड टू द लिमिटिंग, जैसे मान लीजिए लिमिटिंग स्पीड ऑन अ हाईवे 40 किलोमीटर प्रति आवर है, तो उसको हम लोग स्ट्रेंथ से भी रिलेट कर सकते हैं कि स्ट्रेंथ कैन ऑल्सो बी रिलेटेड टू द लिमिटिंग स्पीड ऑन द रोड और हाईवे की. उससे ज्यादा वैल्यू हुई तो आपका एक्सीडेंट हो जाएगा. ठीक है, तो ये था हमारा थोड़ा स्ट्रेंथ के बारे में. और स्ट्रेंथ क्या है, हमारी एक प्रॉपर्टी है. और स्ट्रेस क्या है, एक वेरिएबल पैरामीटर है, ये वेरी कर सकता है. ठीक है, और अगर जनरली किसी भी केस की बात करें तो स्ट्रेस जो इंड्यूस हो रही है इट शुड ऑलवेज बी लेस देन द स्ट्रेंथ ऑफ द कंपोनेंट. ठीक है, अब हम लोग अपना डिस्कशन करते हैं थोड़ा डक्टाइल एंड ब्रिटल मटेरियल्स पे. डक्टाइल एंड ब्रिटल मटेरियल्स, ठीक है. तो डक्टाइल और ब्रिटल मटेरियल्स के बारे में अगर हम मतलब करें तो सबसे पहले हम डक्टाइल के बारे में थोड़ा जानेंगे. तो डक्टाइल में क्या होता है, डक्टाइल मटेरियल्स आर दोज मटेरियल्स विच कैन अंडरगो डिफॉर्मेशन विदाउट एनी फ्रैक्चर. इसमें क्या होगा, देयर विल बी अ प्लास्टिक डिफॉर्मेशन विदाउट एनी फ्रैक्चर, विदाउट एनी फ्रैक्चर, बिना किसी फ्रैक्चर के दे हैव द टेंडेंसी टू अंडरगो अ प्लास्टिक और परमानेंट डिफॉर्मेशन. इसमें यील्ड स्ट्रेंथ भी होगी और अल्टीमेट स्ट्रेंथ भी होगी, इसमें यील्ड और अल्टीमेट दोनों स्ट्रेंथ होती हैं. अगर हम ब्रिटल मटेरियल की बात करें, इफ वी टॉक अबाउट द ब्रिटल मटेरियल्स, देन देयर इज नो प्लास्टिक और परमानेंट डिफॉर्मेशन, देर इज नो प्लास्टिक और परमानेंट डिफॉर्मेशन इन द केस ऑफ ब्रिटल मटेरियल्स एंड देर इज सडन फेलियर. इसमें क्या हो जाता है, सडन फेलियर, और इसमें यील्ड नहीं होता, इसमें यील्ड पॉइंट नहीं होगा, इसमें यील्डिंग नहीं होगी. ठीक है, दे आर वेरी स्ट्रांग इन कंप्रेशन, ये वेरी स्ट्रांग इन कंप्रेशन होंगे, टेंशन में बहुत वीक होते हैं, कंप्रेशन में बहुत ज्यादा स्ट्रांग होते हैं. ठीक है, तो ये क्या होगा, इसमें कोई यील्डिंग नहीं होगी, अचानक से एकदम फेलियर हो जाएगा, ये चीज हमें ध्यान रखना है. देयर इज नो यील्डिंग इन केस ऑफ ब्रिटल मटेरियल्स, व्हेयरएज इन केस ऑफ डक्टाइल मटेरियल्स यील्डिंग होती है. यील्डिंग का मतलब है कुछ डिफॉर्मेशन उसमें देखा जाएगा. ठीक है, और अगर हम डक्टाइल मटेरियल्स की बात करें तो मेन मोड ऑफ फेलियर इन केस ऑफ द डक्टाइल मटेरियल्स इज द शियर फेलियर. शियर फेलियर, जो हमारे डक्टाइल मटेरियल्स हैं दे आर वेरी वीक इन शियर, तो उसमें मेनली होता है शियर फेलियर. और अगर हम ब्रिटल मटेरियल्स की बात करें तो ब्रिटल मटेरियल्स आर वेरी वीक इन टेंशन. तो ये तो हो गया हमारे डक्टाइल मटेरियल्स के लिए, ये हो गया हमारे ब्रिटल मटेरियल्स के लिए. ठीक है, और इसमें क्या होगा, ब्रिटल मटेरियल्स में हमारी होगी थोड़ी सी इलास्टिक प्लस वेरी लिटिल प्लास्टिक डिफॉर्मेशन, वेरी लिटिल प्लास्टिक डिफॉर्मेशन. ठीक है, और शियर फेलियर किसमें मोड होगा, डक्टाइल मटेरियल्स में, और टेंसाइल मोड किसमें होगा, ब्रिटल मटेरियल्स में. अब हम थोड़ा देखते हैं डिफरेंसेस बिटवीन डक्टाइल एंड ब्रिटल मटेरियल्स. डक्टाइल और ब्रिटल मटेरियल्स के बीच में अब हम थोड़े डिफरेंसेस को देखेंगे. सबसे पहले इसमें क्या होगा, दे एग्जिबिट कंसिडरेबल परमानेंट डिफॉर्मेशन बिफोर फ्रैक्चर. फ्रैक्चर के होने से पहले थोड़ा इसमें परमानेंट डिफॉर्मेशन होगा, इसमें नहीं होगा. दूसरा पॉइंट, इसमें यील्ड स्ट्रेंथ भी होगी और अल्टीमेट स्ट्रेंथ भी होगी, इसमें सिर्फ अल्टीमेट स्ट्रेंथ होती है, ओनली अल्टीमेट स्ट्रेंथ, इसमें यील्ड स्ट्रेंथ नहीं होगी, इसमें यील्डिंग का कोई भी फिनोमेना नहीं होता. अब अगर हम इसमें तीन स्ट्रेंथ को कंपेयर करें, SYC इज ग्रेटर देन SYT इज ग्रेटर देन SYS. यील्ड स्ट्रेंथ इन कंप्रेशन इज समहाउ, सॉरी कंप्रेशन नहीं, क्रशिंग. SYC इज यील्ड स्ट्रेंथ इन क्रशिंग, ये क्रशिंग में बहुत ज्यादा स्ट्रांग होंगे. तो यील्ड स्ट्रेंथ इन क्रशिंग इज ग्रेटर देन यील्ड स्ट्रेंथ इन टेंशन इज ग्रेटर देन यील्ड स्ट्रेंथ इन शियर. तो सबसे वीक यील्ड स्ट्रेंथ इन शियर है, तो यही हो जाएगा इसमें मोड ऑफ फेलियर. ठीक है, दे आर वेरी स्ट्रांग इन क्रशिंग बट वेरी वीक इन शियर. और इसमें अगर देखें तो SUC इज ग्रेटर देन SUS इज ग्रेटर देन SUT. SUC मतलब यील्ड स्ट्रेंथ इन जो हमारा कंप्रेशन है, इट इज ग्रेटर देन यील्ड स्ट्रेंथ इन शियर इज ग्रेटर देन यील्ड स्ट्रेंथ इन टेंशन. तो यील्ड स्ट्रेंथ इन टेंशन इसमें सबसे
नोटेबल पॉइंट है और यही इसका मोड ऑफ फेलियर होता है. सो फॉर ब्रिटल मटेरियल्स द मेन मोड ऑफ फेलियर इज SUT, दैट इज यील्ड स्ट्रेंथ इन टेंशन. एंड ब्रिटल मटेरियल्स आर वेरी वेरी स्ट्रांग इन कंप्रेशन. ये कंप्रेशन में बहुत स्ट्रांग होते हैं, उसके बाद ये शीयर में होंगे और सबसे वीक होंगे टेंशन में. ठीक है, इनके केस में SYS मतलब यील्ड स्ट्रेंथ इन शीयर कैन बी रिटन एज SYT/2 और SYT/√3. ठीक है, अब ये कैसे आया ये मैं आपको बताऊंगा हमारे थ्योरीज ऑफ फेलियर में. हाउएवर अभी बस यहां जान लीजिए, ये जो हमारा रिजल्ट आता है ये हमारा आता है मैक्सिमम शीयर स्ट्रेस थ्योरी की वजह से, और ये हमारा जो रिजल्ट आता है वो आता है हमारा मैक्सिमम डिस्टॉर्शन एनर्जी थ्योरी की वजह से. इट इज बिकॉज ऑफ मैक्सिमम डिस्टॉर्शन एनर्जी थ्योरी. ठीक है, और इसमें मोड ऑफ फेलियर हमारा टेंसाइल होता है, इसमें मोड ऑफ फेलियर हमारा शीयर फेलियर हो जाता है. ठीक है, और ये जो SYS है, ये जो SYS है दैट इज यील्ड स्ट्रेंथ इन शीयर, इट इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम द टॉर्शन टेस्ट ओनली. इसको सिर्फ और सिर्फ टॉर्शन टेस्ट से ही ऑब्टेन किया जाता है, और वहीं से हमारा ये जो रिलेशन है SYS इज इक्वल टू SYT/2 और SYT/√3, ये किससे आता है, मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस थ्योरी से आता है और मैक्सिमम डिस्टॉर्शन एनर्जी थ्योरी से. हमारे दो बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशंस आएंगे, तो इनको हमें याद रखना पड़ेगा. नेक्स्ट वी कम टू द यूनिट्स ऑफ स्ट्रेस एंड स्ट्रेंथ. अगर हम स्ट्रेस और स्ट्रेंथ की यूनिट्स की बात करें तो पहली बात तो यूनिट्स तो दोनों की ही क्या होती हैं, सेम. बोथ हैव द सेम यूनिट्स, दोनों की यूनिट्स क्या है हमारी, सेम. पर SI यूनिट क्या है, SI यूनिट है पास्कल, और CGS यूनिट क्या है, किलोग्राम फोर्स पर सेंटीमीटर स्क्वायर. तो ये हो गई हमारी SI यूनिट और ये हो गई हमारी CGS यूनिट. अब अगर 1 पास्कल की बात करें तो 1 पास्कल इज 1 न्यूटन/मीटर². अगर 1 मेगा पास्कल की बात करें तो ये होगा 10^6 पास्कल और 10^6 न्यूटन/मीटर². ठीक है, और ये जो 1 मेगा पास्कल है इट इज ऑल्सो इक्वल्स टू 1 न्यूटन/मिलीमीटर². ये हमें छोटी छोटी बातें हैं जो बहुत ज़रूरी है न्यूमेरिकल्स के लिए, क्योंकि स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स में कहीं भी हम जो भी हम स्ट्रेंथ लेंगे या स्ट्रेस लेंगे उसको हमेशा हम मेगा पास्कल में ही पुट करेंगे, क्योंकि जनरली हमें डायमेंशंस, डायमीटर, लेंथ जो भी है वो mm में ही दिया रहता है, मीटर में नहीं दिया रहता, और अगर हमें मीटर में दिया भी रहेगा तो हम उसे मिलीमीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा. अब आती है 1 गीगा पास्कल. 1 गीगा पास्कल इज 10^9 पास्कल और इट कैन बी रिटन एज 10^3 × 10^6 पास्कल. ठीक है, अब ये क्या हो गया, ये तो हो गया आपका 10^3 मेगा पास्कल. तो 1 गीगा पास्कल इज इक्वल्स टू 10^3 मेगा पास्कल और 10^3 newton/mm². 1 गीगा पास्कल इज इक्वल्स टू 10^3 newton/mm². ये सब बेसिक यूनिट्स हैं जो हमें याद रखनी पड़ती है. और जितने भी हमारे इलास्टिक कॉन्स्टेंट्स हैं लाइक यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, बल्क मॉडुलस एंड शियर मॉडुलस, जितने भी मॉडुलसेस होते हैं ज़्यादातर वो हमें गीगा पास्कल में ही दिए होते हैं, तो हमें उसे मेगा पास्कल में जनरली कन्वर्ट करना पड़ेगा. ठीक है, और हमें याद रखना है कि 1 kgf/cm², ये 0.1 मेगा पास्कल के बराबर होता है. ठीक है, ये भी कभी कभी हो सकता है प्रॉब्लम्स में घुमा दें कि यूनिट इसमें दे दिया, तो हमें घबराना नहीं है, हमें सिंपली उसे कन्वर्ट कर लेना है. अच्छा, माइल्ड स्टील की अगर बात करें तो यंग्स मॉडुलस ऑफ द माइल्ड स्टील कितना होता है, ये लगभग 200 गीगा पास्कल होगा. ये माइल्ड स्टील का डेटा हमें एक्चुअली याद रखना पड़ता है, कई बार इंटरव्यूज में या डायरेक्टली पूछा जाता है. SYT मैंने अभी बता दिया था अराउंड 250 मेगा पास्कल होता है, या फिर 250 newton/mm² भी लिख सकते हैं. ठीक है, तो ये हो गया हमारा. अब मान लीजिए किसी कंपोनेंट के डिज़ाइन क्राइटेरिया की बात करें,
किसी भी कंपोनेंट का डिजाइन क्राइटेरिया की बात करें तो एक्चुअली किसी भी कंपोनेंट की जो डिजाइन है वो दो क्राइटेरिया के बेसिस पे की जाती है। सबसे पहला है हमारा स्ट्रेंथ क्राइटेरियन। स्ट्रेंथ क्राइटेरियन का मतलब है जो परमिसिबल स्ट्रेस है वो एक्सटर्नली अप्लाइड स्ट्रेस से स्मॉल होना चाहिए। और दूसरा है रिजिडिटी क्राइटेरियन। रिजिडिटी का मतलब है डिफॉर्मेशन परमिसिबल, तो यहाँ हो जाएगा परमिसिबल डिफॉर्मेशन, यहां मतलब हो जाएगा परमिसिबल स्ट्रेस। ठीक है, तो डिजाइन क्राइटेरियन में दो चीजें होती हैं, दैट इज परमिसिबल डिफॉर्मेशन यानी रिजिडिटी क्राइटेरियन और परमिसिबल स्ट्रेस दैट इज स्ट्रेंथ क्राइटेरियन। तो स्ट्रेंथ क्राइटेरियन में क्या होगा, हम लोग परमिसिबल स्ट्रेस को यूज करके डायमेंशंस का इवैल्यूएशन करेंगे और रिजिडिटी क्राइटेरियन में हम लोग परमिसिबल डिफॉर्मेशन को यूज करके डायमेंशंस को फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, तो स्ट्रेंथ क्राइटेरियन कांट बी यूज्ड फॉर शाफ्ट्स एज इट इज सब्जेक्टेड टू बोथ बेंडिंग एंड टॉर्शन। तो जो हमारी शाफ्ट्स होती हैं दे आर सब्जेक्टेड टू बोथ बेंडिंग एंड टॉर्शन। तो जो बेंडिंग और टॉर्शन दोनों को सब्जेक्टेड हो रही है, क्योंकि टॉर्शन से तो कुछ डायमेंशन में भी चेंज आएगा और बेंडिंग से स्ट्रेंथ का इवैल्यूएशन होगा, तो इसके लिए हम लोग सिर्फ स्ट्रेंथ क्राइटेरियन को ही नहीं यूज कर सकते। यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, ना हम इसके लिए सिर्फ स्ट्रेंथ यूज कर सकते हैं, ना हम इसके लिए सिर्फ रिजिडिटी क्राइटेरियन यूज कर सकते हैं, यहाँ पे हमें थ्योरी ऑफ फेलियर्स यूज करने पड़ेंगे। हियर वी विल यूज द थ्योरी ऑफ फेलियर। ठीक है, तो ये हो गया 10। और थ्योरी ऑफ फेलियर्स कब यूज होंगे, थ्योरी ऑफ फेलियर्स हमारे बाय एक्सियल स्टेट ऑफ स्ट्रेस के लिए जनरली यूज करे जाएंगे, बाय एक्सियल स्टेट ऑफ स्ट्रेस। जब बाय एक्सियल स्टेट ऑफ स्ट्रेस होगा उसके लिए वी विल बी यूजिंग द थ्योरीज ऑफ फेलियर। ठीक है, अब बात आती है, एक टर्म है परमिसिबल स्ट्रेस। परमिसिबल स्ट्रेस, परमिसिबल स्ट्रेस का मतलब होता है, इसको और भी नाम देते हैं, एक है अलाउएबल स्ट्रेस और वर्किंग स्ट्रेस। अलाउएबल स्ट्रेस और वर्किंग स्ट्रेस और सेफ स्ट्रेस और डिजाइन स्ट्रेस, बहुत सारे नाम है, अलाउएबल, वर्किंग, सेफ और डिजाइन। अब यहां पर ये जो परमिसिबल स्ट्रेस है ये एक प्रॉपर्टी नहीं है। ठीक है, दिस इज नॉट अ प्रॉपर्टी। मेन प्रॉपर्टी क्या है, स्ट्रेंथ हमारी प्रॉपर्टी है। ठीक है, और ये जो परमिसिबल स्ट्रेस है दिस इज इवैल्यूएटेड बाय अ फैक्टर नोन एज द फैक्टर ऑफ सेफ्टी। इसे हम लोग फैक्टर ऑफ सेफ्टी की हेल्प से निकालेंगे, दैट इज फेलियर स्ट्रेस। ये होता है फेलियर स्ट्रेस अपॉन अलाउएबल allowable stress, failure upon allowable stress क्या होता है, this is known as the factor of safety, और factor of safety को हम लोग n से भी represent करते हैं, so n is known, n is called as the failure upon allowable stress, और numerator क्या है, numerator जो है that is ये numerator is known in the form of SYT, SUT और endurance limit। तीन चीजों के टर्म्स में हमें या तो दिया हो सकता है, या तो हो सकता है ये दिया हो, ये निकालना हो, और ये दिया है, तीनों में से कोई दो चीजें दी जाएंगी और एक चीज निकालनी पड़ेगी। तो न्यूमरेटर जो है फेलियर, फेलियर क्या क्या हो गया, यील्ड स्ट्रेंथ इन टेंशन, अल्टीमेट स्ट्रेंथ इन टेंशन और एंड्योरेंस लिमिट। ठीक है, और तो यहां से अगर हम परमिसिबल स्ट्रेस निकालें, परमिसिबल स्ट्रेस क्या हो जाएगी, परमिसिबल स्ट्रेस वुड बी फेलियर स्ट्रेस अपॉन द फैक्टर ऑफ सेफ्टी, सो दिस वुड बी द परमिसिबल स्ट्रेस। फैक्टर ऑफ सेफ्टी की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, 1, 2, 3, 4 कुछ भी इसकी वैल्यू दी जा सकती है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा फैक्टर ऑफ सेफ्टी के बारे में। सो टुडे वी एंड दिस लेक्चर, इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल कंटिन्यू फ्रॉम हियर ऑनवर्ड्स, दैट इज द डिस्कशन ऑफ फैक्टर ऑफ सेफ्टी विल बी कंटिन्यूड। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर लेक्चर, प्लीज सब्सक्राइब टू आवर चैनल, वी आर प्रोवाइडिंग फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियो लेक्चर्स एंड दैट टू क्वालिटी वीडियो लेक्चर्स टू द स्टूडेंट्स हु आर प्रिपेयरिंग फॉर वेरियस एग्जामिनेशन लाइक गेट, ESE एंड PSU। And please download the study materials, it is available absolutely free of cost and it is given in the channel description of our every video. Thank you.